भयंकर सर्दी पड़ रही भैया, ऐसी सर्दी रजाई छोड़ना मतलब दुनिया छोड़ना। नहाने का नाम सुनते ही आत्मा कांप जाती है, पानी देख के पुराने पाप याद आ जाते हैं। अरे सर्दी में नहाना कोई सफाई नहीं है बल्कि बलिदान है। इस कड़ाके की सर्दी में इंसान बीमार नहीं पड़ता, निपटता है डायरेक्ट। ये मौसम नहीं, ये मौत है भैया। बस खत्म गिट्टो जा सर्दी निपटाई के मने। भयंकर सर्दी पड़ रही भैया, ऐसी सर्दी रजाई छोड़ना मतलब दुनिया छोड़ना। नहाने का नाम सुनते ही आत्मा कांप जाती है, पानी देख के पुराने पाप याद आ जाते हैं। अरे सर्दी में नहाना कोई